अस्सलाम वालेकुम जी। तो आतर से मैसेज आ रहे हैं जी, हकीम साहब मौसम चेंज हो रहा है तो नज़ला, ज़ुकाम, छींकें, डस्ट एलर्जी, इस तरह के बहुत सारे मसाइल हो रहे हैं। तो उनके लिए ना मैं एक बहुत अच्छा छोटा सा टोटका बता देता हूँ। दोस्तों, ये टोटके अल्हम्दुलिल्लाह मैं सिर्फ़ और सिर्फ खुराक की बताता हूँ और आपके किचन की चीज़ों से बताता हूँ। तो इनका अल्हम्दुलिल्लाह कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। इसको आप बिला झिझक शेयर करें, लोगों को बताएं, और हमारी अगर ये काविश अच्छी लगे तो लाइक भी कर दिया करें। तो डस्ट एलर्जी समझ लें, छींकों को समझ लें, या मौसम की एलर्जी से या ठंडा पानी पीने से अमूमन ये जो गले में ख़राश, दर्द वगैरह या छींकें वगैरह आए, तो इसके लिए बहुत आसान सा टोटका बताने लगा हूँ। हल्दी आपने लेनी है। हल्दी आप ये जो है ना, कोशिश करें कि पंसारी से वो लिया करें जो अद्वियाती तौर पर इस्तेमाल होती है, क्योंकि आप जो ये मसालों वाली दुकानों से लेते हैं ये तो इंतहाई घटिया और 2 नंबर होती है, इसका कोई फ़ायदा नहीं होता। कोशिश करके किसी अच्छे पंसार स्टोर से ना ऐसी एलर्जी लें, सॉरी एलर्जी कह रहा हूँ, हल्दी लें जो अद्वियाती तौर पर हो और साफ़ सुथरी हो। उसको लेके खुद पीस लें या पंसारी से ही पीसी हुई ले लें। ये ले लें, 150 ग्राम ले लें। और शहद ले खालस 1 नंबर, जहाँ से भी मिले, थोड़ा अगर कीमती भी मिले तो ले लिया करें। मैं किसी भी मतलब प्रोडक्ट की वो मशहूरी नहीं कर रहा। तो वो 1 चम्मच शहद के अंदर 1/4 चम्मच आपने ना हल्दी मिला लेनी है। ये एक खुराक बता रहा हूँ। ये लेनी कब है? खाने के मतलब बाद, सुबह ले लें, शाम ले लें, दिन में 2 दफ़ा ले लिया करें। 1 चम्मच शहद और 1/4 चम्मच चाय वाला, खाने वाला नहीं, चाय वाला 1/4 चम्मच। ये आपने दोनों चीज़ें अच्छी तरह मिक्स करके ना ये आपने खा लेनी है। ऊपर से नीम गर्म दूध या नीम गर्म पानी पी लेना है। इंशाल्लाह 2-3 दिन में ना आपका ये डस्ट एलर्जी, छींकें, गले की खराश वगैरह बिल्कुल 100% ठीक हो जाएगी। दुआ में याद रखें, इसको शेयर लाजमी करें। आपसे ये दरख्वास्त है। अस्सलाम वालेकुम।